गाइस आप सभी लोग देख सकते हैं आज हमारे सब फ्रेंड लोग इधर पे इकट्ठा हुए हैं, छोटे छोटे फ्रेंड। ये ब्रजेंद्र आ गया है और अभी नमन पाठ कर आने वाला है। आप देखिए ये आ गया वो नमन जिसने अपनी बाइक में, ये देखिए भाई आप सभी लोग, इसने अपनी बाइक को बुलेट बना दिया है, बुलेट का शौक होने की वजह से। 7 बार बोल रहे हैं, पढ़ने निकले वाले छात्रों को राजनीति से दूर रहना चाहिए। नमन की बाइक का कितना न्यू मॉडिफाई तू समझा? हाँ नहीं तू समझा नहीं। देख सकते हैं सब लोगों को, ब्रजेंद्र को भी और नमन को भी। और जन्नू कह रहा है कि गाड़ी को फ्लाई बाई कर देंगे हवा में। समझ रहे हो? हेलो गाइस, अपने भाई बासु भाई को सपोर्ट करो, दिल से लाइक फॉलो और शेयर। जय बाबा की, जय हिंद, जय भारत। वाह क्या सीन है, वाह क्या सीन है। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।